वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। गुड आफ्टरनून हो चुकी है वैसे तो, मगर आपको पता ही है मैं गुड मॉर्निंग से शुरू करता हूँ। सो हाउ आर यू? आई होप सब अच्छे होंगे। आज का वीडियो आ रहा है कम से कम 6 दिन बाद, तो काफ़ी सारी चीज़ें चल रही थी इन 6 दिनों में। इस वीडियो में तो नहीं, मैं बाकी जो अपना अलग वीडियो आएगा उसमें आपको बताऊंगा कि इन 6 दिनों में क्या चल रहा था। और आज शायद आप लोगों ने गैस कर ही लिया होगा थंबनेल से तो कि किस बाइक के साथ हूँ मैं हूँ। हाँ जी, द वेरी फ्रेश, द वेरी न्यू हंटर 350 बाय रॉयल इनफील्ड। तो ये खड़ी है बाइक पीछे, और जो कलर मैं चला रहा हूँ ये है आई थिंक रेबल ब्लैक। आपको शायद थोड़ा सा दिख रहा हो। अभी इसको टेस्ट राइड करते हैं और देखते हैं कि बाइक में कितना दम है। काफ़ी सारे वीडियोस बाइक के आ चुके हैं। प्रॉब्लम ये थी कि बाइक पे लगा था एम्बार्गो। अब एम्बार्गो अगर आप लोगों को ना पता हो तो इसमें क्या होता है, शूट्स वगैरह ज़्यादा अलाउ नहीं होते हैं, तो उस चलते हम भी रिस्ट्रिक्टेड थे। हालांकि एक्सेस काफ़ी था, मगर चाह के भी कुछ नहीं कर सकते थे क्योंकि कंपनी की गाइडलाइंस फॉलो करनी होती है। मगर टुडे इज़ 10th, तो आज फाइनली जो टेस्ट राइड्स के वीडियोज़ हैं वो ऑफिशियली आज से आए हैं। जो बैंकॉक में लॉन्च हुआ था उसके बाद भी बीच में कुछ डीलरशिप्स ने जो वीडियोस लोगों को बनाने दिए, आई डोंट थिंक वो बनाने देने चाहिए थे, मगर लोगों ने चोरी छुपे बहुत बनाए हैं। ठीक है, तो हियर वी आर विद द हंटर 350। अभी आई थिंक वॉक अराउंड इस बाइक के आप लोगों ने बहुत सारे देख लिए होंगे क्योंकि 6-7 दिन से वॉक अराउंड घूम रहे हैं इंटरनेट पे। तो वॉक अराउंड ना करके मैं सीधा इसको टेस्ट ड्राइव करता हूँ। तो मिलते हैं हम सीधा गोप्रो के साथ। सो दिस इज़ द बाइक। बाइक पे मैं बैठ चुका हूँ। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, स्टार्ट करेंगे एग्जॉस्ट नोट से। एग्जॉस्ट नोट एकदम बढ़िया थंप वाला है इसका। लुक एट द, देखिए थंप को सुनिए आप, कितना सही थंप आता है। चलते हैं बिना देरी करे हुए। और इसका इनिशियल पिकअप तो अच्छा है बाइक का। सबसे अच्छी जो चीज़ है ना बाइक में, जो फर्स्ट इम्प्रेशन जिसको कहते हैं, वो है साउंड। तो साउंड बड़ा कमाल का आ रहा है। मतलब ऐसा साउंड अब तक किसी रॉयल इनफील्ड में नहीं सुना है मैंने, क्योंकि जो एग्जॉस्ट है वो थोड़ा सा चेंज है। इंजन वही है, जे प्लेटफॉर्म इंजन, और 349 सीसी। लगता है कोई मिनिस्ट्री वाला बंदा जा रहा है। चलिए आराम से चलते हैं। तो 20.2 का जो bhp है बाइक का, 349 सीसी इंजन, सेम इंजन जो क्लासिक और आपका मीटियोर में यूज़ हुआ है, जे प्लेटफॉर्म। और जे प्लेटफॉर्म इंजन काफ़ी फेमस हो चुका है पिछले 1 साल में, जब से मीटियोर आई है, आपको पता ही होगा। तो काफ़ी सारे लोग ये कह रहे थे कि जैसे हंटर 350 आ रही है तो फर्स्ट बैच या सेकंड बैच नहीं लेना चाहिए। मगर यार वो देखिए, वो इन केसेस में होता है जब कंपनी एक्सपेरिमेंट करती है इंजन के साथ। यहाँ पे कोई एक्सपेरिमेंट नहीं हो रहा है। ये इंजन ऑलरेडी आपका मीटियोर और क्लासिक में आ चुका है। थोड़ा सा इंजन की ट्यूनिंग अलग तरीके से हुई है, बाकी इंजन वही है। अब बात करते हैं बाइक की स्टेबिलिटी की। तो बाइक की स्टेबिलिटी काफ़ी सही लग रही है, और रोड प्रेजेंस भी है बाइक का। मैं चला रहा हूँ जो आपका मेट्रो वाला वर्जन है, अलॉयज़ वाला। तो पीछे का जो टायर है वो भी 140 सेक्शन है, तो अच्छा ब्रॉड टायर है, अच्छी ग्रिप मिल रही है। बाकी स्पीडोमीटर जो कंसोल है आप देख सकते हैं, सेम वही है, ऑलमोस्ट मिलता जुलता है स्क्रैम 411 से। ट्रिप मीटर का इसमें अलग से ऑप्शन आता है, मगर अभी मैं इन एसेसरीज़ के बारे में नहीं बात करूँगा। मेरे को इसकी राइड क्वालिटी देखनी है, जो वाइब्रेशंस हैं। अभी मैं 80 पे हूँ। 80 पे आई कैन नॉट फील एनीथिंग फुट पैक्स पे या हैंडल बार्स पे। तो अभी तक तो परफॉर्मेंस बहुत सही लग रहा है। बाकी एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए अभी मैं हूँ 3rd गियर में, तो गियर शिफ्ट इंडिकेटर यहाँ पे दिखता है, ये बहुत ही सही चीज़ है। बाइक इज़ वेरी लाइट, 177 kg इसका जो कर्व वेट है। तो आप सोच सकते हैं कितनी फ्लेकेबल होगी ये बाइक। तो अभी मैं आपको एक मेन चीज़ दिखाता हूँ। मैं गियर बढ़ा रहा हूँ। नाउ आई एम इन द 5th गियर। तो 5 गियर है। दिस बाइक हैज़ 5 स्पीड ट्रांसमिशन। 5th गियर पे अभी मैं 40 की स्पीड पे हूँ। देखिए 40 की स्पीड है ऑलमोस्ट।
देयर इज़ नो नॉकिंग इन द इंजन। कोई मतलब ऐसा नहीं है कि नॉकिंग कर रहा है इंजन, कम स्पीड पे है और गियर बड़ा है। सो दिस इज़ द ब्यूटी ऑफ जे प्लेटफॉर्म, ठीक है जी। इसलिए जे प्लेटफॉर्म इंजन इतना सक्सेसफुल हुआ है, और जो चीज़ सक्सेसफुल होती है कंपनी उसमें चेंजेस ज़्यादा नहीं करती है। तो अभी थोड़ा सा बाइक को स्ट्रेच करके देखते हैं। थ्रॉटल रिस्पॉन्स अच्छा आ रहा है, बाइक लाइट वेट है इसलिए ईजिली फ्लिकेबल है, जो मैनूवर होगा ट्रैफिक में काफ़ी सही रहेगा। तो द पीपल हु आर लुकिंग फॉर अ सिटी बाइक, रॉयल इनफील्ड जैसे काफ़ी लोगों को लगता था यार जैसे इंटरसेप्टर ले जाते हैं, भारी है, क्लासिक भारी है, मीटियोर थोड़ी हैवी है, ट्रैफिक में कैसा रहेगा। सो दिस इज़ द बाइक फॉर यू माय फ्रेंड्स। और सबसे अच्छी चीज़ ना, बाइक की जो सीट हाइट है 800 mm है, तो इवन शॉर्ट राइडर्स विल बी फाइन विद दिस बाइक। 5'3", 5'4" आराम से चला सकते हैं। मेरे दोनों पैर नीचे आते हैं, मैं 5'9" हूँ और नीचे लगने के बाद भी मेरे पैर थोड़े से फोल्डेड रहते हैं, तो आप इस हिसाब से अंदाज़ा लगा सकते हैं। बाकी मिरर्स एंड ऑल क्वालिटी इज़ डिसेंट, इतना कोई वाइब्रेशन नहीं है, क्लियर विजन आ रहा है। सीटिंग का जवाब नहीं है, मतलब सीटिंग के बारे में मैं कुछ बोलूँगा ही नहीं, सीटिंग इतनी अच्छी है, नो वर्ड्स। बहुत कंफर्टेबल, इवन कंफर्टेबल देन स्क्रैम 411। ओके जी, तो चलते हैं, बाइक को थोड़ा सा और स्ट्रेच लेते हैं। ओके 80 वी हैव क्रॉस्ड। थोड़ा सा इधर ट्रैफिक भी है इसलिए आई थिंक आई शुड नॉट क्रॉस द स्पीड। अभी 5th गियर में इजीली आई एम क्रूजिंग ऑन 80, नो वाइब्रेशंस, नथिंग, वेरी इजी, वेरी निम्बल इंजन, बहुत ही मज़ेदार। मतलब यार मैं बताऊंगा, अगर आपको एक इजी बाइक चाहिए फॉर सिटी राइड्स और ओकेजनली यू वांट टू टूर, यू कैन डेफिनेटली गो फॉर दिस बाइक। एग्जॉस्ट का जो थंप है वो अलग ही फील दे रहा है यार। मज़ा आ रहा है, मतलब यू विल एंजॉय दिस लिटिल ब्यूटी। वी कैन कॉल इट लाइक अ बेबी रॉयल इनफील्ड, क्योंकि रॉयल इनफील्ड फैमिली में ये सबसे लाइटेस्ट बाइक है और आई थिंक सबसे अफोर्डेबल भी। 149,900 से इसका जो वेरिएंट शुरू होता है, जो रेट्रो वाला है, उसमें स्पोक्स आते हैं, और जो आपका मेट्रो आता है उसमें 2 वर्जन है, 163 के आसपास है और एक है 168 के आसपास। बाकी मज़ा आ रहा है बाइक चलाने में, कोई दो राय नहीं है इसमें। जो इंजन की थोड़ी सी रीट्यूनिंग करी है ना, उसके चलते जो थ्रॉटल रिस्पॉन्स है वो काफ़ी अच्छा हो गया बाइक का, मैं तो ये कहूँगा। और बाइक जो रिस्पॉन्स दे रही है, थ्रॉटल रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा दे रही है। हैंडलिंग इज़ नॉट दैट एग्रेसिव, और मैं इसको बिल्कुल भी अपराइट नहीं कहूँगा, क्योंकि देखिए फुट पैक्स का जो पोजीशन है वो मेरा ऐसा है, मेरे पैर थोड़े से पीछे के लिए तरफ जा रहे हैं और मैं थोड़ा सा आगे की तरफ बैठा हूँ, थोड़ा सा। बाकी देखिए राइजर्स वगैरह बाद की बातें हैं, इसमें वो बाद के ऑप्शंस हैं, मगर अभी के हिसाब से जो राइडिंग स्टांस है वो बहुत ही अच्छा है, कंफर्टेबल है। वी कैन कॉल इट ऑलमोस्ट अपराइट, मगर सीट में बहुत मज़ा आ रहा है भाई। लॉन्ग टूरिंग पे ये सीट मज़ा बांध देगी, सही बता रहा हूँ। छोटी सी इसमें ये लगी है एक विंडशील्ड, आई नो इट्स ऑफ नो यूज़ बट स्टिल इट एड्स टू द एस्थेटिक्स ऑफ द बाइक। इससे बाइक थोड़ी सी अच्छी लगती है और ज़्यादा। कलर बाइक में इतने आए हैं यार, 8 कलर हैं, शायद 9 में गलत बोल गया, 8 कलर्स हैं एंड एवरी कलर स्पीक्स फॉर इटसेल्फ। बहुत ही फ्रेश। देखिए कॉर्नर्स पे भी बाइक अच्छा रिस्पांस दे रही है बिकॉज ऑफ द थिकर रियर टायर। मज़ेदार भाई, मुझे तो राइड क्वालिटी अभी तक बहुत अच्छी लगी है बाइक की। हाईवे क्रूजिंग मज़ा आ रहा है यार, तभी मैं बाइक को एक्सप्रेसवे पे लेके आता हूँ, क्योंकि सिटीज़ में बहुत ज़्यादा नहीं पता लग पाता। हाईवे पे असली स्टेबिलिटी का पता चलता है और वही हम लोग आप तक पहुँचाना चाह रहे हैं। दिस विल बी डायरेक्ट कॉम्पिटिशन फॉर आई थिंक CB 350 RS एंड TVS Ronin। लेट्स सी हाउ द सेल फिगर गोज और कहाँ लेके जाती है ये बाइक रॉयल इनफील्ड को। दिस कैन बी अ गेम चेंजर टू। तो हंटर की टेस्ट राइड हो गई, आपने देखा, और बाइक
इज़ इम्प्रेसिव, टोटली इम्प्रेसिव। स्पेसिफिकेशंस वगैरह मैंने जितने नॉर्मल बेसिक्स होते हैं आपको बता दिए, और बाकी राइड क्वालिटी मेरे को देखनी थी। राइड क्वालिटी इज़ वेरी गुड, वेरी नाइस। हेड्स ऑफ टू रॉयल एनफील्ड। जेट प्लेटफॉर्म इंजन वंस अगेन इज़ अ सक्सेस, क्योंकि ये इंजन पहले ही ट्राइड एंड टेस्टेड है क्लासिक और मीटियोर पे, तो इसमें तो शिकायत नाम की चीज़ होनी नहीं थी। बाकी बाइक का जो एक्सेलरेशन है फर्स्ट गियर, सेकंड गियर, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ तक काफ़ी सही है। स्पीड इज़ टू गियर का रेशियो भी अच्छा है। बाइक बहुत ही लाइट वेट है, 177 kgs। सो आई थिंक द पीपल हु प्रेफर अ लाइट वेट बाइक और जिनको रॉयल एनफील्ड से अभी जुड़ना है, those who want to join to the Royal Enfield family, they can go with Hunter 350. It's a very nice and decent bike. काफ़ी सारे options हैं कस्टमाइजेशन के। आप MIY मेक इट योर्स जो एप्लीकेशन है वहाँ से इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपनी टेस्ट के हिसाब से, कलर के हिसाब से। एसेसरीज़ बहुत सारी हैं। सो जस्ट गो ऑन द रॉयल एनफील्ड वेबसाइट एंड जस्ट एक्सप्लोर। you'll get to see so many new things। और बहुत अच्छी चीज़ है, रॉयल एनफील्ड इज़ स्टेपिंग अहेड नाउ, काफ़ी न्यू एज चीज़ें लेके आ रहा है, एंड दैट्स वेरी नाइस। एंड आई एम रियली प्राउड टू बी अ पार्ट ऑफ रॉयल एनफील्ड फैमिली, बीइंग एन इंटरसेप्टर ओनर। दिस इज़ एन ऑनर फॉर मी। सो इट वाज नाइस राइडिंग दिस हंटर 350 एंड आई होप बेस्ट ऑफ लक जो लोग इसको लेना चाहते हैं। सो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और आपसे मिलते हैं जल्दी से। टिल देन यू गाइस टेक केयर, हैव अ नाइस डे एंड बाय बाय।